हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे कैच कफ सिरप के बारे में जो आयुर्वेदिक और हर्बल कफ सिरप है हनी और तुलसी के साथ। अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करते हैं, सोमलता है इसमें 200 mg, कंटकारी है 200 mg, लहसुन है 200 mg, हंसराज है 200 mg, जूफा है 200 mg, कथमी है 100 mg, हनी 100 mg, तुलसी 100 mg, बांसा 150 mg, बरंगी 200 mg, मुलेठी 200 mg, कक्कर सिंगी 100 mg और नवासार 100 mg। अगर डोजेज फॉर्म की बात करते हैं तो बच्चों के लिए 3 से 4 बार दिन में आधी से 1 चम्मच और बड़ों के लिए 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार, या फिजिशियन जिस तरह से आपको इसके डोजेज बताता है उस तरह से आपको इसको कंज्यूम करना है। सबसे पहले बात करते हैं सोमलता के बारे में। सोमलता एक बहुत ही इफेक्टिव ब्रोंकोडायलेटर है। यह इमीडिएट रिलीफ देता है पेशेंट को ड्राई कफ में और प्रोडक्टिव कफ में। अगर हम कंथकारी की बात करते हैं तो कंथकारी जितनी भी रेस्पिरेटरी कंडीशंस होती है जैसे कि ब्रोंकियल अस्थमा या कफ, उनमें बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाता है, क्योंकि इसमें जो एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी होती है उसकी मदद से, और जो स्पुटम होता है उसको ये रिमूव करने में मदद करता है, जिससे एयर पैसेज जो होता है और वो अच्छा हो जाता है और ब्रीथिंग भी इजी हो जाती है, और जो एलर्जिक रिएक्शंस होती है जिसकी वजह से कफ पैदा होती है उसको भी ये शांत करने में मदद करता है। लहसुन को अगर हम रेगुलर खाते हैं तो ये जो कॉमन कोल्ड होता है, कफ होता है या फ्लू होता है, उसको प्रिवेंट करने में काफ़ी मदद करता है, और बीमारी में भी गार्लिक काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। जो सीवियर सिम्टम्स होते हैं कफ से रिलेटेड, और इसकी रिकवरी को ये फास्ट कर देता है। अगर हम हंसराज की बात करते हैं तो वो हमारी इम्यूनिटी को सपोर्ट करता है, जिससे हमें इन्फेक्शन के खिलाफ लड़ने में काफ़ी मदद होती है, और कफ सप्रेसिव रिस्पॉन्स होता है इसका। इसके अलावा और भी इसके सपोर्टिव एक्शंस होते हैं, यूरिनरी ट्रैक आउटपुट में, डिटॉक्सिफिकेशन में, ब्लड शुगर कंट्रोल लेवल में भी ये काफ़ी अच्छा रोल देता है, और इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी एक्शन भी होता है। अगर हम जूफा की बात करते हैं तो जो म्यूकस को क्लियर करने का काम करता है चेस्ट में से, और जो चेस्ट जाम हो जाती है उसको क्लियर करने में मदद करता है। ये कफ को और अर्ली स्टेज के अस्थमा को ट्रीट करने में काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। अगर काथमी की बात करते हैं तो उसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है, और ये सूथनिंग इफेक्ट देता है थ्रोट को, जिससे आराम मिलता है पेशेंट को, कफ पेशेंट को, और जो इरिटेशन होती है उसको भी प्रिवेंट करने में ये मदद करता है, और कफ से रिलेटेड, ड्राई कफ से रिलेटेड जो भी इरिटेशन होती है उसको काफ़ी हद तक ये सप्रेस करता है। अगर हम हनी की बात करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा एक कफ सप्रेसेंट माना जाता है। ये इसलिए माना जाता है कि इसकी जो प्रॉपर्टी विश्वास किया जाता है कि इसमें डिमोलुसेंट प्रॉपर्टी होती है, जिसकी वजह से जो ये थ्रोट है उसको ये कोट कर देता है, और जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसको कोट कर देता है, जिसकी वजह से इरिटेशन इतनी नहीं होती कफ में, और कफ के पेशेंट को आराम मिलता है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी भी होती है, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी भी होती है, जो हीलिंग को, कफ के जो हीलिंग होती है उसको प्रमोट करती है, उसको जल्दी करने में मदद करती है। अगर हम तुलसी की बात करते हैं तो तुलसी हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाती है, और किसी भी इंडिविजुअल की जो एबिलिटी होती है इन्फेक्शन से लड़ने की उसको इंक्रीज करती है, और इसके अलावा ये हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज को भी इंक्रीज करती है, जिससे कि जो इन्फेक्शन होता है, कफ से रिलेटेड जितने इन्फेक्शन होते हैं उनको ट्रीट करने में, उनको शरीर से एलिमिनेट करने में मदद करता है, जिसकी वजह से हमें कफ में आराम मिलता है। अगर हम बांसा की बात करते हैं तो जो रेस्पिरेटरी स्पैम होती है उसको ये शांत करने में मदद करता है, और जो इरिटेबल कफ होती है उसमें ये सूथनिंग इफेक्ट प्रोवाइड करता है। भृंगी की अगर बात करते हैं तो इसमें एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी होती है। जो इसका प्लांट होता है उसमें बहुत सारे फाइटो कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं, डी मैनिथोल होता है, ग्लूकोज होता है, सेपोनिन होता है, और भी बहुत सारे होते हैं। जो ये फाइटो कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं इनमें एंटी एलर्जिक और एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी होती है भृंगी की, जिसकी वजह से जो इन्फ्लामेशन हो जाती है कफ की वजह से जो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में, उसको प्रिवेंट करने में मदद करता है। अगर हम मुलेठी की बात करते हैं तो मुलेठी बहुत सारे डिजीज में ट्रीट करने के काम आता है। हार्ट बर्न में भी काफ़ी यूज होता है, एसिड रिफ्लक्स में भी काफ़ी यूजफुल होता है, कफ में भी, बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन में भी होता है, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट होता है, और ये हमारे जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक से रिलेटेड कंडीशंस है उनमें काफ़ी हेल्पफुल साबित होता है। अगर हम कक्कर सिंगी की बात करते हैं तो जो म्यूकस हमारे एयरवेज में जम जाता है उसको क्लियर करने में मदद करता है,
जिसकी वजह से हमें कफ में रिलीफ मिलता है और इसमें बैक्टीरियल, वायरल और फंगल इन्फेक्शन के खिलाफ भी लड़ने की ताकत होती है। अगर हम नवासार की बात करते हैं तो इसमें एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी होती है, जिसकी वजह से जो इरिटेशन होती है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, उसको प्रिवेंट करने में ये मदद करता है। कैच कफ से रिलेटेड किसी भी ट्रेड क्वेरी के लिए आप अपने नियरेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।